ओहो, देखो देखो, मैं आ गया। मेरा नाम है गोल मटोल मिक्सर। मैं इतना घूमता हूँ कि मुझे खुद चक्कर आ रहे हैं, पर काम तो करना पड़ेगा ना दोस्तों। हट जाओ बाजू, शेरू एक्सकवेटर आ गया। मिट्टी उठाना मेरा काम और दोस्तों के साथ मस्ती करना मेरा शौक। चलो एक बड़ा सा गड्ढा खोदते हैं। जमीन बराबर करनी हो या रास्ता साफ, बुलडोजर भाई है सबसे खास। रंबल रंबल, धूप हो या बारिश, हम रुकने वाले नहीं। हप हप। अरे भाई, ये मिट्टी है या किसी ने फेविकॉल डाल दिया है? एक तो मेरा वजन इतना है, ऊपर से ये रास्ता खत्म ही नहीं हो रहा। ओए नीचे वालों, देखो मैं कितना लंबा हूँ। मैं ऊपर से सब देख सकता हूँ, कौन काम कर रहा है और कौन सिर्फ कल्ती मार रहा है। हा हा, गिगलिंग। पत्थर ले लो पत्थर। मेरा पेट हमेशा भरा रहता है, पर जब मैं इन्हें गिराता हूँ ना, आ हा, क्या सुकून मिलता है। हो, ये हम कहाँ आ गए? ये फार्म है या चॉकलेट का तालाब? चारों तरफ कीचड़ ही कीचड़। भाइयों, अपनी चप्पल संभाल के रखना, वरना घप घप हो जाएगी। चलो भाई, सब लाइन में लग जाओ। कीचड़ में फंसे हो, कोई बात नहीं, ये क्रेन बाबा है ना। 1 2 3 और ये उठा लिया। अरे संभाल के, मेरा लीवर थोड़ा ढीला है। टिप टिप टिप। मैं पत्थर नहीं गिरा रहा, मैं तो कीचड़ की होली खेल रहा हूँ। पिचकारी की जरूरत ही नहीं, बस मेरा डंपर उठाओ और स्प्लैट, सबके ऊपर कीचड़ का शावर। ओए होए, पहिए घूम रहे हैं पर ट्रक वहीं खड़ा है। स्प्लैश स्प्लैश स्प्लैश। ये कीचड़ है या फेविकॉल? अरे कोई पीछे से धक्का मारो रे। अरे भाइयों, ये क्या हो रहा है? वीडियो में बच्चे क्लैप कर रहे हैं, पर आवाज क्वैक क्वैक की आ रही है। लगता है बच्चों ने सुबह सुबह बतख का नाश्ता कर लिया है। क्वैक क्वैक। ओए, मैं ट्रक हूँ या बतख? उफ, कितने पत्थर गिराए मैंने। अब तो लगता है मेरा डंपर ही जम गया है। ओए मिक्सर, थोड़ा तेल भेजेगा क्या? मेरी हड्डियाँ, मेरा मतलब है मेरे नट बोल्ट खटखट कर रहे हैं। अरे डम भाई, घबराओ मत, जिंदगी एक गोल व्हील की तरह है। देखो, मेरी वजह से फ्लावर्स खिल गए, या शायद उन्हें मेरी बदबू से चक्कर आ रहे हैं। वूहू, देखो आसमान में रंग बिरंगी लाइट। ये दिवाली है क्या? नहीं नहीं, ये तो हमारी रोड सक्सेस पार्टी है। सब लोग अपने अपने हॉर्न बजाओ। पीप पीप पो पो। हम हैं फार्म के असली मालिक। चल निकल अब बुलडोजर, बहुत काम कर लिया। दोस्तों, अब सूरज ढल रहा है और मेरी बैटरी 1% बची है। आज हमने रोड बनाई, कीचड़ में नहाए और बतख की आवाज़ भी निकाली। अब हम जा रहे हैं गैराज में सोने, पर टेंशन मत लो, कल फिर वापस आएंगे वहीं मिट्टी खोदने। टाटा बाय बाय, गुड नाइट।